दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इंडिया के बेस्ट 3 ट्रैवलिंग कार। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपकी भी कोई इनमें से फेवरेट कार आती है तो कमेंट जरूर कीजिए। दोस्तों नंबर 3 पे आती है टाटा सवारी, जिसको 1900 सीसी के साथ आती है और 15 to 23 लाख के बीच में आती है। सेकंड नंबर पे आती है XUV 700, जिसका 2100 सीसी के साथ इंजन के साथ आती है। अब बारी आती है इसके प्राइस की 13 लाख to 24 लाख तक की है, आप इसे इजीली खरीद सकते हैं। और दोस्तों लास्ट एंड फर्स्ट कार इनोवा क्रिस्टा इंजन के साथ आती है, 2300 सीसी के इंजन के साथ आती है और ये 18 से 23 लाख के बीच में आती है। दोस्तों आपकी फेवरेट कार कौन सी है, कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।